में मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने छिंदवाड़ा कप सिरप कांड को लेकर तमिलनाडु सरकार पर निशाना साधा और कहा कि तमिलनाडु में हुई गलती का खामियाजा एमपी को भुगतना पड़ा और उसके साथ ही उन्होंने एमपी के हेल्थ सिस्टम को बेहतर करने पर भी जोर दिया। अभी तक तो हम तमिलनाडु को बहुत अच्छा मानते थे, लेकिन अभी जो घटना हुई है, तमिलनाडु के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से आने वाली सिरप इतनी जहरीली हो सकती है कि 20 बच्चों की जान चली जाए उस पर, ये बहुत ही दुखद है। तो अब हमको रिविजिट करना पड़ेगा, एक बार देखना पड़ेगा। दूर के ढोल सुहावने होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यदि वहाँ का ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन काम कर रहा है और वहाँ पर इस प्रकार से स्थिति है, तो हेल्थ इंडिकेटर्स के मामले में तमिलनाडु और केरल जरूर देश में नंबर 1 और नंबर 2 पे हैं, लेकिन कुछ इस प्रकार की कमियां भी सामने आई है। वैसे ही हमारे यहाँ भी बहुत व्यापक स्तर पर इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके और डॉक्टरों की संख्या बढ़ जाए और मेडिकल कॉलेज बढ़ जाए, आयुष्मान योजना ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर क्रियान्वयन हो जाए, ये हमारे यहाँ भी सारे प्रयास हो रहे हैं। जो कमियां थी उसको हमने आइडेंटिफाई करके उसको ठीक भी कर रहे हैं। और जैसा मैंने आपसे बताया कि हमारा टारगेट है कि आने वाले दिनों में हम टॉप 3 राज्यों में, जैसे हमने हेल्थ इरिगेशन में किया, जैसे हमने पावर में किया, जैसे हमने इंफ्रास्ट्रक्चर में किया, वैसे हम हेल्थ सेक्टर हमारा फोकस एरिया है। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छिपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।